इंटेक्स कंपनी का होम थिएटर है, देख सकते हैं। ये स्पीकर है, एक यहाँ स्पीकर है, 2 स्पीकर दिया हुआ है, ठीक है। इसमें बूफर दिया हुआ बड़ा सा, ठीक है। तो इसमें हमिंग का प्रॉब्लम है, आप देख सकते हैं। देखिए ये हमिंग है इसमें, देखिए ब्लूटूथ, ये देखिए यहाँ पर लाइट भी जल रहा है इसमें हमिंग है, घूम करके आवाज आ रहा है। ये बूफर है, इसका बड़ा सा बूफर दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें हमिंग अधिक हमिंग है इसका। और ये इसका पीछे का देख सकते हैं, ये इंटेक्स लिखा हुआ है। तो इसमें 4 IC दिया हुआ है, देख सकते हैं। ये 2 स्पीकर का है, ठीक है। और 2 बूफर का दिया हुआ है, बड़ा बूफर है इसीलिए। तो इसको देखते हैं, IC को चेंज करेंगे, ठीक है। बूफर में प्रॉब्लम है, बूफर से ही आवाज़ आ रहा है इसका, तो बूफर को ही चेंज करेंगे, बूफर IC को, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं, ये बूफर का 2 वायर दिया हुआ है, ठीक है। ये बूफर का ही वायर है, देख सकते हैं। ये 2 दिया हुआ है, पीछे का 2 पिन IC से लिया के यहाँ पर 1 दे दिया है बूफर का, इसमें से 1 निकाल के यहाँ पर दे दिया है, ठीक है। ये 2 बूफर में ही जाएगा। तो इसमें देखिए आपको साउंड कैसे कम होता है। पावर प्लग लगाने के बाद देखिए, अगर इसको हम डिस्कनेक्ट करते हैं तो किस तरह से साउंड कम हो जाता है, देख सकते हैं। ये साउंड एकदम देख सकते हैं, हमिंग दूर हो गया। तो इसको हम दोनों IC को चेंज करेंगे, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से आ रहा है। तो इसको हम साउंड को सही करने के लिए इसको दोनों IC को हम सबसे पहले चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसको बोर्ड को ओपन करते हैं, ठीक है। देख सकते हैं ये 2 IC है, इसको हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो दोनों को एक साथ में चेंज करेंगे। इसमें IC आपको बूफर में लगता है 20-30 रहता है, 20-40, 20-50, यही IC रहता है, ठीक है। तो IC को निकालते हैं सबसे पहले। डिसोल्डर वायर का इस्तेमाल करते हैं। डिसोल्डर वायर की मदद से इस IC को निकालते हैं, ठीक है।
देख सकते हैं ये निकल चुका है, ठीक है। इसका नंबर ये इसका नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। ये 2040 है TDA, ये TDA 2040 है, ठीक है। तो इसका जगह पर हम 2050 लगाएंगे, ठीक है। कट गया ये नया ही लग रहा है, कोई लगाया है नया, ठीक है। तो इसको हम इसका बदले 2040 की जगह 2050 लगाएंगे, ठीक है। और एक ठो बचा हुआ है, ठीक है। तो इसको भी निकालते हैं। ये ट्रैक कटा हुआ है, ठीक है। ट्रैक मारा हुआ है यहाँ से यहाँ तक, मारना पड़ेगा ट्रैक को, जम्पर जोड़ना ही पड़ेगा। और बस और एक ठो IC बचा हुआ है। इस सोल्डिंग को अच्छा से हटाना होगा ना, तो ये प्रिंट टूटते ही जाएगा, ठीक है। इस रंगों को हटाना ज़रूरी है। और इसका जगह पर हम 2050 लगाएंगे। सब IC का पिन सेम होता है, ठीक है। सबका इन और आउट सप्लाई वोल्टेज जो होता है सबका एक ही रहता है। इसमें TDA 2040 लगा हुआ था, ठीक है। इसका जगह पर हम मेरे पास D 2050 है, ठीक है। ये देख सकते हैं, ये सेकेंड IC है। ये भी TDA 2040 है, ठीक है। ये भी TDA 2040 है। तो हम इसका बदले हम ये इस्तेमाल करेंगे, देख सकते हैं। ये D 2050 है, ठीक है। तो ये बूफर के लिए ठीक है, ज़्यादा एम्पियर है, ठीक है। अधिक एम्पियर रहेगा तो जल्दी हीट होकर ख़राब नहीं होगा। हीट सिंक पेस्ट लगा हुआ है, अगर नहीं रहता तो लगाते इसमें, क्योंकि हीट सिंक भी पेस्ट ज़रूरी है इसमें। तो दोनों को सही से फिर स्क्रू किधर गया, एक तो नट बोल्ट यहाँ पर है, ठीक है। तो इन दोनों को सही से टाइट करना होगा, नहीं तो ये हीट होकर कट सकता है।
ये स्क्रू मोटा दिया हुआ है इसीलिए इसमें सेट नहीं हो रहा, ठीक है। और इसको इधर से लगाना होगा। ये गुना इसका ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो ये सोल्डिंग करते हैं, ठीक है। इसमें देख सकते हैं ये डी लगा हुआ है, डी 20-50, ठीक है। दोनों डी 20-50 है, ठीक है। तो इसको हम सोल्डिंग करते हैं क्योंकि फिट करने में काफ़ी समय लगती है। तो इन पिनों को बढ़िया से सोल्डिंग करना होगा, ठीक है। आपस में दोनों पिनों को शॉर्ट नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये आपका आईसी खराब हो सकता है। इसके साथ ये कनेक्ट था, ठीक है। ये कनेक्ट हो चुका है और ये प्रिंट हल्का सा टूटा हुआ है। इसमें इस पिन के साथ जॉइंट नहीं है, इसको ठीक है। ये कनेक्ट हो गया पिन के साथ। प्रिंट कटने की वजह से ये नहीं था, ठीक है। और इन पिनों के बीच में जॉइंट पिन के जगह पर सोल्डिंग सटा नहीं होना चाहिए आपस में, ठीक है। तो एक वूफर का है, एक जोड़ा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो हम इस पिन पर कनेक्ट करेंगे, इसी पिन पर, ठीक है। एक यहाँ कनेक्ट है तो एक यहाँ पर कनेक्ट है, ठीक है। तो हम भी इस पिन पर यहाँ कनेक्ट करते हैं और इसके बाद ये वूफर को चालू करते हैं। देख सकते हैं और देख सकते हैं ये साउंड कम हो चुका है, ठीक है। पावर प्लग लगाने के बाद देख सकते हैं हमिंग खत्म है। ये सही हो चुका है, हमिंग एकदम ज़रा भी नहीं है इसके अंदर, ठीक है। यहाँ से एक ग्राउंड लेते हैं और आपको सप्लाई भी दिखाते हैं। ग्राउंड लेने के बाद देख सकते हैं पिनों का जूम ही था इसीलिए दिखाई नहीं दे रहा। देखिए इन पिनों पर आप देख सकते हैं सप्लाई, ठीक है। तो ये हमिंग ख़त्म हो गया आपका। तो इसका बदले आप लगा सकते हैं 20-50, ज़्यादा एम्पियर का है, जल्दी ख़राब नहीं होगा हीटर, ठीक है।
सकते हैं इसका साउंड, ठीक है। तो ये सही हो चुका है, देख सकते हैं ये किस तरह से कनेक्शन है इसका। यहाँ से एक पिन में गया है और ये यहाँ से लिया है, दोनों का एक आईसी के साथ है, 2 आईसी के साथ है सिर्फ, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये इसका बूफर है, बूफर से हमिंग अधिक आ रहा था, तो ये अब सही हो चुका है, देख सकते हैं ये लाइट। देख सकते हैं ठीक है। तो इसी तरह आप आईसी को चेंज करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका बदले ये TDA 2040 था, ठीक है। ये TDA 2040 था, आप देख सकते हैं ये TDA 2040 है। तो इसका बदले हमने D लगाया, D 2050 है, ठीक है। देख सकते हैं ये, ठीक है। ये D 2050 है, ठीक है। दोनों ही ऐसी को हमने साथ ही चेंज कर दिया, D 2050, ठीक है। यहाँ पर लगा हुआ था ये 2040 है, ठीक है। TDA अब लगा सकते हैं, कोई हीटिंग नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है इसमें अब, ठीक है। हीट भी नहीं हो रहा है ज़रा से भी। ये ज़्यादा एम्पियर का आईसी, ठीक है, 2050। बूफर में यही लगाना चाहिए जो बड़ा बूफर दिया हुआ है, कम से कम D 2050 होना चाहिए, या TDA 2050, ठीक है।